आज हम बात करेंगे, क्या सच में इलेक्ट्रॉन वेव नेचर शो करता है। चलिए जानते। दो साइंटिस्ट जिनका नाम जर्मन एंड डिविशन था, उन्होंने ये बताया कि इलेक्ट्रॉन डिफ्रैक्शन शो करता है, जो एक वेव की प्रॉपर्टी है। और डिफ्रैक्शन सिर्फ वेव के साथ होता है, तो इसका मतलब इलेक्ट्रॉन भी वेव है, क्योंकि वेव की प्रॉपर्टी इलेक्ट्रॉन शो कर रहा है, जिससे हमें इलेक्ट्रॉन के डुअल नेचर का होने का पता चलता है। और इस काम के लिए दोनों साइंटिस्ट को नोबेल प्राइज मिला था।